भाई ये है टर्की। वैसे तो ये नॉर्थ अमेरिका की ब्रीड है बर्ड की, लेकिन आजकल ये इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। इसकी बहुत ब्रीडिंग कराई जा रही है। यहाँ पे अभी इंडिया में शौकिया तौर पे इसे लोग रखते हैं, लेकिन बाहर कंट्रीज़ में इसे क्रिसमस बर्ड या फिर न्यू ईयर बर्ड भी कहा जाता है। वहाँ पे इस टाइम पे लोग बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते हैं मीट पर्पज़ के लिए। कॉल करो, सब्सक्राइब करो। किसी को चाहिए फोन करो। अच्छा।